बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम तमाम दोस्तों को चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है आदिल अख्तर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस MES में जो जॉब्स आई हुई हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा। आपको ये बताऊँगा कि इन पोस्टों का सिलेबस क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट कौन कौन सी पोस्टों का होगा, स्किल टेस्ट क्या होता है और स्किल टेस्ट जो है वो कौन कौन सी पोस्टों का होगा, पेपर टोटल कितने नंबर का होगा और कितने नंबर हासिल करने वाले कैंडिडेट को जो है इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इसके अलावा मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा कि पेपर जो है वो कितने अरसे बाद होगा। इन तमाम तर बातों के बारे में इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। छोटी सी वीडियो होगी, आपने वीडियो को लाइक करना है और जो दोस्त फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि MES का जो टेस्ट है वो कितने अरसे बाद होता है। देखें, MES का जो टेस्ट होता है वो बहुत जल्दी हो जाता है, तकरीबन 1 से 1.5 माह के अंदर अंदर जो है MES डिपार्टमेंट ये टेस्ट जो है वो खुद लेता है। इसके बाद हम बात करते हैं कि पेपर जो होता है वो इंग्लिश में होता है या उर्दू में होता है। पेपर देखें, टोटल 50 नंबर का पेपर होता है। इसमें जो इंग्लिश के क्वेश्चन होते हैं वो इंग्लिश में होते हैं, पाकिस्तान स्टडी और इस्लामिक स्टडी के जो क्वेश्चन होते हैं वो उर्दू में होते हैं, जबकि जो इंटेलिजेंस रिलेटेड जो पार्ट होता है उसमें जो क्वेश्चन होते हैं वो इंग्लिश में होते हैं। इसके अलावा सब्जेक्ट रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं वो भी इंग्लिश में होते हैं। ये जो टेस्ट होता है, ये टेस्ट जो होता है MES डिपार्टमेंट जो है वो खुद लेता है। अभी हम बात करते हैं कि कौन कौन सी पोस्टों का जो होता है वो स्किल टेस्ट होता है। जैसा कि आपने एडवर्टाइजमेंट में देखा होगा कि कॉपी ऑपरेटर की जो पोस्ट है और इसी तरह बहुत सी पोस्टें ऐसी हैं जिनका जो है स्किल टेस्ट होता है। स्किल टेस्ट से मुराद जैसे कि कॉपी ऑपरेटर है, इससे मुराद की जो फोटोकॉपी मशीन है उस पर टेस्ट लिया जाता है कि क्या आपको फोटोकॉपी मशीन चलानी आती है या नहीं आती, आपका स्किल टेस्ट लिया जाता है और इसको स्किल टेस्ट बोला जाता है। इसके अलावा जो दिगर पोस्टें हैं जैसा कि हेड क्लर्क की होगी, सब इंजीनियर की होगी, इन पोस्टों का जो है स्किल टेस्ट नहीं होता, इनका सिर्फ रिटन टेस्ट होता है। रिटन टेस्ट में अभी हम बात करते हैं कि कौन से कैंडिडेट को जो है वो इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। देखें, जो जैसा कि अभी सपोज करें कि खैबर पख्तूनख्वा की जो है सब इंजीनियर सिविल की जो है वो 9 सीटें हैं। देखें, अगर MES डिपार्टमेंट एक पोस्ट के लिए 3 कैंडिडेट को बुलाता है तो इस तरह जो है टोटल 27 कैंडिडेट को KPK से बुलाया जाएगा और जो टॉप के 27 कैंडिडेट होंगे यानी जिनके नंबर टॉप 27 में शामिल होंगे तो उन कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ये MES डिपार्टमेंट पर डिपेंड करता है कि वो एक पोस्ट के लिए कितने कैंडिडेट को बुलाता है। अभी हम लास्ट में बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी पोस्टों का जो है वो जो है टाइपिंग टेस्ट होगा। तो अपर डिवीज़न की जो पोस्ट है उसका रिटन इसका जो है टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, जबकि लोअर डिवीज़न क्लर्क की जो पोस्ट है उसका जो है वो टाइपिंग टेस्ट होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो रोज़ फर्स्ट टाइम वीडियो को वॉच कर रहे हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।